वेलकम टू स्पीड पॉडकास्ट गाइस। तो आज हम आए हैं सर्विस सेंटर। जो हमारी बाइक में एक इंजन साउंड आ रहा था उसको चेक कराने के लिए। तो अभी इसको चेक करके पता चला है कि इसमें जो इंजन साउंड की प्रॉब्लम है वो टेंशनर की है। तो अभी हम उसका टेंशनर चेंज करवाएंगे। ये जो टेंशनर है ये नया वाला अपडेटेड वर्जन है। अभी इस तरह का टेंशनर पड़ रहा है एंड जो पुराना वाला था वो कुछ इस तरह का दिखता था। तो अभी इसमें टेंशनर का काम हो रहा है, तो हम इसमें टेंशनर चेंज करा रहे हैं। Run it up, check the scope, money talk, money more. Yeah, main crew say they weed it, kicking down the door. तो बाइक में टेंशनर का काम पूरा हो गया है एंड फिलहाल वीडियो में आज के लिए इतना ही है। थैंक यू गाइस।